मोठ्या प्रमाणात मुस्लिम समाज जो आहे तो एकनाथ शिंदे यांच्या दसऱ्या मेळाव्याला उपस्थित राहतोय नक्की त्यांच्या भावना काय आहेत हे आपण जाणून घेऊया सर काय सांगाल तुम्ही एकनाथ शिंदे यांच्या दसऱ्या मेळाव्याला आले आहात कुठेतरी त्यांनी हिंदुत्वाची कास घेऊन ते बाहेर आलेले त्या मुद्द्यावरती ते बाहेर आलेले उद्धव ठाकरेंना सोडून मात्र तुम्ही त्यांच्यासोबत आहात एक सीएम साहेब जो हमारे को महाराष्ट्र मिले आहे जो आज तक का उस तरीके से काम किसी ने नहीं, नहीं किया है एक जो सीएम जो है जमीन पे उतर के पानी में उतर के गरीबों के साथ मिल के कंधे से कंधा मिल के काम करने वाले वो है एक नाथ जी साहब और ये जिस तरीके से जो है अभी यहाँ पे जो बाढ़ आया है उसमें भी देखा होगा आप लोगों ने कि साहब किस तरीके से पानी में जाके काम करते हैं घर घर जाके किस तरीके से काम करते हैं कौन ऐसा सी एम में बताइए कि आप इस तरीके से ज़मीन पे उतर के पानी में जाके गटर के अंदर जाके इस तरीके से कौन काम करता है तो ये हमारी ये लोगों के लिए मोहब्बत है लोगों के लिए ऐसे मजबूत है हमारे साथ कि हम इनके साथ में ना जाति विवाद धर्म भ्रम का कोई बात नहीं है इसके अंदर जो है एक लगन है एक ताकत है लोगों को जोड़ के हम लोग सारे मुस्लिम लोग हैं और मुस्लिम समुदाय भी उनके साथ में खड़े हैं हम और हमारे हिंदू भाई भी उनके साथ में खड़े हैं क्योंकि वो जिस तरीके से मदद करते हैं मैं समझता हूँ कि ऐसा कोई मदद नहीं करते इसीलिए हम चाहते हैं जो ये उत्साह बना जा रहा है और इसमें बढ़ चढ़ के हम लोग हिस्सा लेते हमको इंतजार रहता है दशहरा मेलावा का हर साल जो दशहरा मेला है हम लोग हर साल दशहरा मेला में शामिल होते हैं इसीलिए हमको बहुत खुशी है इसके लिए अपने सब महिला मुस्लिम महिला है सर तुम्हें तुम्हें देखिए उपस्थित रहे एक मुस्लिम समाज रिप्रेजेंटेटिव हम लोग के हम लोग जो शिंदे साहब है बहुत अच्छे इंसान है हम लोग उनके साथ जुड़े क्योंकि हमको आज तक ऐसा नेता मिला ही नहीं जो लड़की बहना योजना जो चालू कर रहे उससे तो सारी बहने खुश है अपने रोजगार चालू किए उससे और हम ये हम ये महोत्सव में ना हर तीन साल तीन साल से आ रहे बराबर इससे काफी मेला अच्छा लगता है हम लोग को आज हम लोग इन, इनके साथ में ग्रुप में जुड़े और आगे भी इनके साथ में ही काम करेंगे शिंदे के, और शिंदे साहब के लिए हम उनके साथ में आगे साथ आगे बढ़ते हैं okay. कौन से इलाके से आए हो कौन से एरिया से आए हो और वहाँ पे आ, कैसा सिचुएशन है मतलब एक नाथ शिंदे के फेवर में है सिचुएशन सर के आपके के मैं वार्ड नंबर सेवेंटी हमारे शाखा प्रमुख मिस्टर हुसैन करोड़ी उनके साथ में हम काम कर रहे हैं उसमें उप शाखा प्रमुख की पोस्ट पे हूँ दूसरा एक सीएम के नाम पे जिनको डायलॉग देना चाहूँगा हमारे सीएम साहब के लिए नाइक पिक्चर की कि अगर सीएम हो तो एक ना सिंधे जैसा वरना ना हो लेकिन अभी तो वो डीसीएम है नहीं बता तो रहा हूँ अब जो भी है हम तारी दुआ ही है कि हमारा साहब आगे आगे बढ़ता रहे हमारी ये दुआ उनके लिए और उनके साथ काम करते थे करते करते रहेंगे आज करोड़ों बहनों को उन्होंने जो सर पे हाथ रखा है उन सबकी दुआ है वो आगे बढ़ेंगे पीछे बिल्कुल नहीं आएंगे आपको लगता है वो सीएम चाहिए, होना, चाहिए। सी होना नहीं चाहिए सीएम उनके अलावा कोई बनना भी नहीं चाहिए मेरा ये कहना है किसी को अच्छा लगे बुरा लगे जो एक नाथ सिंधे साहब का जो बात है ना वो किसी में हमको आज तक नजर नहीं आया की हर एक दुख तकलीफ में वो आदमी ये नहीं देखता की छोटा है की बड़ा है या काम छोटा या बड़ा है हर चीज में उतर के वो अपने आप को एक आम आदमी जैसा जिंदगी गुजारते हैं और सी जो है तो व्हाइट में रहते हैं हमारा सिंधे साहब जो है व्हाइट ब्लैक नहीं देखता सिर्फ इंसान देखता है अभी बी का इलेक्शन आने वाला हो तो उस हिसाब से आपको क्या लग रहा है बी में किसका सत्ता आएगी और आपके एरिया हम, में हमारे सीएम हम, साहब की हमारी हमारी सत्ता सी, ही आना चाहिए बस सीएम साहब जो साहब है उनकी पार्टी आना चाहिए और हम लोग भी कोशिश करेंगे उनके पीछे हम मेहनत करेंगे सध्या तुम्ही एक मुस्लिम समाज म्हणून इथे उपस्थित राहत एकनाथ शिंदे यांचा मेळावा आहे उद्धव ठाकरे यांच्या मेळाव्याबद्दल तुम्हाला काय वाटतं आणि एकनाथ शिंदे यांच्या मेळाव्याबद्दल काय वाटतं त्यांनी हिंदुत्वाची आहे ती एकनाथ धरलेली आणि त्यानुसारच ते बाहेर पडलेले हे बघा आम्ही महाराष्ट्रातून जवळपास हजारोच्या संख्येनं एकनाथजी शिंदे साहेबांच्या दसरा मेळाव्याला मुस्लिम अल्पसंख्याक हे उपस्थित राहिलेले आहे आमचे पक्षाचे कार्याध्यक्ष अल्पसंख्याक समीर गाजी जे ओकबॉचे चेअरमॅन आहेत त्यांच्या नेतृत्वाखाली हजारो मुस्लिम समाज आज ह्या मेळाव्याला उपस्थित आहे मेळाव्यातला फरक तुम्हाला सांगायचा असेल तर उद्धव ठाकरेजींचा जे मेळावा आहे ते मेळावा संजय राऊत सुषमा अंधारे यांच्याशी प्रेरित लोकांचा आज ते मेळावा आहे इथं जे मेळावा गोरेगावला होत आहे हे एकनाथ शिंदे साहेबांच्या निष्ठावंत कार्यकर्त्यांचा मेळावा आहे अठरापकड जाती धर्माच्या लोकांचा मेळावा आहे जसं तुम्ही हिंदुत्वाची कास एकनाथजी साहेबांनी धरली हे म्हणताय ते अगदी खरं आहे एकनाथजी शिंदेसाहेबांकडं छत्रपती शिवरायांचा हिंदुत्व आहे छत्रपती शिवरायांचा भगवा आहे छत्रपती शिवरायांचे विचार आहे आणि तो विचार ह्या महाराष्ट्रातल्या तमाम मुस्लिमांना सुद्धा मान्य आहे त्यामुळं छत्रपती शिवरायांच्या भगव्याला विचाराला आम्ही मुस्लिम समाज मानतो त्यामुळं आज आम्ही बी सीच्या ह्या मैदानामध्ये उपस्थित आहोत येणाऱ्या महाराष्ट्रात मुस्लिम वॉर्डातून एकनाथजी शिंदे साहेबांच्या शिवसेनेला महायुतीला हा बराच काही फायदा तुम्हाला दिसेल जेणेकरून साहेबांचा विजय रथ हे कुठंच रोखणार नाही नक्कीच नक्की तुम्ही काय सांगाल मेळावा सध्या होतोय तुम्ही देखील एक समाज म्हणून तिथे उपस्थित आहात आम्ही समाज म्हणून पण उपस्थित आहोत आणि कार्यकर्ता म्हणून पण आहे साहेबांचे जे काम आहे त्याला बघूनच आम्ही इथपर्यंत आलो आज त्यांचे दर्शन घ्यायचे त्यांच्याकडे काय शीख भेटते ते घ्यायचे आणि पुढे कसं चालबाल करायचं आहे त्यासाठी आलो उद्धव ठाकरेंवरती टीका करण्यात आलेली की त्यांचं हिंदुत्व हे वेगळी आहे अशा प्रकारची टीका एकदम लोकांचं काम आहे जे सत्य असतात त्यांना टीका करायची त्यांच्यावरती आरोप लावायचे हे सर्व चालत असतो पण साहेब काहीच ऐकत नाही त्यांना जे करायचंय म्हणजे करायचंय ठरलेलं आहे आपल्यासोबत माजी नगरसेवक देखील आहे जे पीकेसी परिसरातून येतात सर तुम्ही देखील मुस्लिम समाजातून एक रिप्रेझेंटेटिव्ह आहात

चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो सब धर्म के सब कास्ट के लोग शिंदे साहब से जुड़ रहे हैं उनका विकास देख के प्रगति का काम देख के जिस तरह के से उन्होंने प्रगति की है मुंबई में महाराष्ट्र में आज लाड़के भाव बन चुके हैं की बहनों के तो आज लोग उनसे जुड़ना चाह रहे जुड़ रहे लोग और उनकी ताकत बढ़ा रहे वो मजबूत होंगे तो महाराष्ट्र मजबूत मुंबई मध्य तुम्हारा कशा प्रकार एकनाथ शिंदे पावर वाड़ते है मुंबई मध्य तुम्हारा परिस्थिति सिर्फ मुंबई नहीं पूरे महाराष्ट्र में आज लोग जो ढाई साल मुख्यमंत्री रहने के बाद एक जी शिंदे साहब ने काम किए हैं तो आज लोग उनके साथ जुड़ रहे महाराष्ट्र में इतना काम ढाई साल में जो कि दस साल में मुख्यमंत्री नहीं कर पाता है जो काम ढाई साल में एक नाथ जी शिंदे साहब ने किया आज वही काम की बदौलत लोग उनसे मोहब्बत कर रहे हैं उनसे चाह रहे हैं और उनके साथ जुड़ना चाह रहे हैं और लोग जुड़ सकता हंड्रेड परसेंट शंबर टाका आएगी आज जब तीन महीने चार महीने के बाद जब भी इलेक्शन होएगा उसका जब रिजल्ट आएगा तब मैं आपको बताऊंगा ना तो चाकरे का, आ, मानगर का में कोई का और उनकी युति का झंडा बीएमसी एम सी महानगर पालिका पे ले रहेगा ज्यादा दावा की अजुन मजी नगर सेवक जे है एक नाथ शिंदे शिवसेने से जोड़ ग जो मुस्लिम बांधव आहे तो आता एकनाथ शिंदे यांच्या दसरा मेळाव्याची वाट बघतोय ते काय घोषणा करणार महायुती मधून का हे देखील ते पाहण्यासारखं असणार आहे जर महायुती म्हणून लढले एकनाथ शिंदे तर भाजप आणि शिवसेना एकनाथ शिंदे कसे एकत्र असतील भाजपा आणि एकनाथजी शिंदे साहेब महायुतीमध्ये जो वरिष्ठ नेता है हमारे जो सर्वश्रेष्ठ नेता है वो अलायंस की बात चल जैसा वो लोग हमारे को बता देंगे कि भाई अलायंस तय हो गया है उसके आगे बढ़ेंगे उसके बाद फिर हमारी सामने आएगी कि, कि किस तरीके से हम लोगों को काम करने का है भाजप आज विकास आज ना तो भाजपा को लोग देख रहे हैं ना कांग्रेस को देख आज सिर्फ और सिर्फ जो यहाँ की हवा में वो विकास को देख रही है और विकास यानी एक नाथ जी शिंदे साहब न किस अशा प्रकार महायुति मध्य जरूरी लड़ाई तयार असू अशा प्रकारची भावना जी आहे ते मुस्लिम बांधव व्यक्त करतोय आता पाहण्यासारखं असणार आहे एकनाथ शिंदे काय घोषणा करणार आहे दरम्यान असेच बातम्या पाहण्यासाठी सबस्क्राईब करा प्राईम टाईम धन्यवाद